तो आप अपने वीडियो के लिए साउंड इफेक्ट को कैसे डाउनलोड करें, वो भी फ्री में। इसके लिए आपको क्या करना है, आप आपके मोबाइल में क्रोम ब्राउजर को ओपन करना है और यहाँ पे सर्च करना है माई इंट्रेंस और यहाँ पे फर्स्ट वाले वेबसाइट को ओपन कर लेना है। जैसे ही ओपन करेंगे एंड उसके बाद आपको बहुत सारा साउंड इफेक्ट देखने के लिए मिल जाएंगे एंड इसको चेकआउट करने के लिए इस पे क्लिक करके चेकआउट भी कर सकते हैं कि कौन सा। एंड डाउनलोड करने के लिए उसके नाम वाले बटन पर क्लिक करना है एंड डाउनलोड वाले बटन पर जैसे ही क्लिक करेंगे ये आपके फाइल मैनेजर में जाके डाउनलोड हो जाएंगे। ये सारे इन्फॉर्मेशन जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब